इस दुनिया में अजीबोगरीब तरीके के पशु पक्षी पाए जाते हैं। इसी कड़ी में आज हम आपको एक ऐसे पक्षी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षी होने का दर्जा दिया गया है, लेकिन वो पक्षी मोर नहीं है। इस पक्षी का नाम गोल्डन फिजेंट है, जो कि दुनिया के कई देशों में पाए जाते हैं। इस पक्षी की ज्यादातर आबादी पहाड़ी तथा जंगली इलाकों में देखने को मिलती है। यह पक्षी अपने रंग बिरंगे पंख और सुनहरे लाल रंग के बालों के कारण ही खूबसूरत दिखते हैं। गोल्डन फिजेंट के शरीर में सबसे सुंदर चीज इनकी पूंछ मानी जाती है। इन पक्षियों को पत्तियां, कीड़े मकोड़े खाना अधिकतर पसंद होता है। ऐसी ही अधिक जानकारी के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें तथा चैनल सब्सक्राइब करें।